हो जिथे फसला रंग बरंगिया। बाबूजी कहा करते थे, सेहत और रोजी रोटी कभी खिलवाड़ मत करना। अच्छा खाओ, अच्छा पियो, लालम लाल रहो। इसकी सेहत भी जरूरी है। इंजन इसका दिल होता है। गलत तेल पड़ गया तो जहर का काम कर सकता है। हम तो शुरू से CRB लेते आए हैं। ट्रैक्टर की रगों में खून बन के दौड़ता है। ऑयल से कहीं बढ़कर है ये है लिक्विड इंजीनियरिंग।